तो ये मेरी वर्टस और ये 7,649 किलोमीटर्स चली है। कल शाम को इसमें एक अजीब सी वियर्ड नॉइज़ आ रही थी फ्रंट व्हील से। तो कुछ कार्बन पार्टिकल्स भी मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ पे डिपॉजिट हुए हैं। तो मुझे तो शक है कि ब्रेक कैलिपर या कुछ ब्रेक का ही इशू है। तो कल मैं सर्विस सेंटर लेकर के जा रहा हूँ एंड लेट्स सी, अगर किसी को कुछ आइडिया है इसके बारे में और कैन सजेस्ट कि उनके वर्टस में या किसी में ऐसा हुआ हो तो मोस्ट वेलकम। थैंक यू।